मां भगती के संत दरबार से कहते हाजिया लगावे मां भगती का आशीर्वाद प्राप्त करा और जिन्हें भी संगत मां के संत दरबार बैठे ने हाजरियां कर रहे ने आदरणीय देवा जी का आशीर्वाद प्राप्त कर रहे ने आओ मिलके एक जकारा लगाइए मां के नाम का जीवन पवित्र करिए मां के चरणों में हाजरियां लगाइए जयकारा मेरे मेरा मन मां जी का तुहाडी आवाज मेरे तक नहीं पहुंच रही मां तक कि पहुंचेगी मिलके एक जकारा लगाओ मां के नाम का जीवन पवित्र करो मां के चरणों में हाजरियां लगा लो साचे दरबार की जय ओहो पक्की को मैग लो मैग जत्ता करो पक्की ओए माइक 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 दे रहे हो कहता था हेलो शीना बानी तेरी रहनी जागा जोता वाली तेरी रहनी जागांगी रहनी जागांगी मेरी माँ शीरा वाली तेरी रहनी जागांगी पहले जो पैर तेरा किया रे बदन माँ पहले जो पैर तेरा किया रे बदन माँ दान मेरा वाली तेरी रे तारी रे जागी होके वाली तेरी रे जागी जो तावाली तेरी रे जागी दूजे जो पैर तेरा किया रे बदन माँ दूजे जो पैर तेरा दीजियो भक्ति का दान जो तवाली तेरी रे तारी रे जागियो तीजे जो पैर तेरा किया रे भजन माँ दीजे जो पैर तेरा दीजे ओयन तन ज्ञान मेरा बालिय तेरी रे सारी रे चौथे जो पैर तेरा किया रे भजन माँ चौथे जो पैर तेरा किया रे भजन माँ तीजियो मुक्ति का दान जो तवाली तेरी रे सारी रे जागन पिंडिया जगरानी ज्वाल पा जगन पिंडिया जगमग जगती तेरी जोत मेरा वाली तेरी रे तारी रे आदनी मुख मंदिर अंबिका मंदिर तेरी माँ मैं वारे जावा सच्चे वाली जोत पर काश जय जय माँ सच्ची वाली जोत पर काश तेरी जोत तो वारे वारे जावा तेरे मैं वारे जावा पृथ्वी में उपजे हो आप नारायण रूप नारायण मैं वारे जावा दितिए सावन मात जय जय माँ उपजे हो तीनों देवता मैं वारे जावा चौथे सकल संसार जय जय माँ चौथे सकल संसार तेरी जोत तो वारे वारे जावा तेरे मैं वारे जावा पंजी में उपजे हो पांच पांडव सर्व पांडव वारे जावा सत्य में उपजे हो सत्य की सीता राम की सीता मैं वारे जावा अति में अष्टभुजी मात जय जय माँ अति में अष्टभुजी
ਮਾਤੇ ਤੇਰੀ ਜੋਤੋਂ ਵਾਰੇ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ, ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ। ਸੋਵੀਂ ਉਪਦੇਓ ਸੋਵੀਂ ਨਾਥਾ ਬਾਲਕ ਨਾਥਾ, ਮੈਂ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ। ਦਸਵੇਂ ਦਸ ਆਵੇ ਤਾਰੇ ਜੈ ਜਮਾਂ, ਦਸਵੇਂ ਦਸ ਆਵੇ ਕਰੀ ਜੋ ਤੋ ਵਾਰੇ ਵਾਰੇ ਜਮਾ, ਕਰੇ ਮੈਂ ਵਾਰੇ ਜਮਾ। ਕਰੀ ਮੀ ਉਪਰੀ ਹੋ ਕਿਆਰਾ ਰੋ ਤਰੀ ਵਾ, ਕਿਆਰਾ ਰੋ ਤਰੀ ਵਾ, ਮੈਂ ਵਾਰੇ ਜਮਾ ਬਾਰ ਮੇ ਬਾਰਾ ਮਾਸ ਦੇ ਜਮਾ, ਮਾਸ ਕਰੀ ਜੋ ਤੋ ਵਾਰੇ ਵਾਰੇ ਜਮਾ, ਕਰੇ ਮੈਂ ਵਾਰੇ ਜਮਾ। ਪਵਨ ਪੜੇ ਕਾਸ਼ੀ ਜੈ ਜਮਾ, ਚੌਦਵੇਂ ਪਵਨ ਪੜੇ ਕਾਸ਼ੀ ਤੇਰੀ ਜੋਤੋਂ ਵਾਰੇ ਵਾਰੇ ਜਮਾ, ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਵਾਰੇ ਜਮਾ। ਪੰਦਰਵੇਂ ਪੜੇ ਹੋ ਪੰਦਰਾਂ ਤਿਥੀਆਂ, ਪੰਦਰਾਂ ਤਿਥੀਆਂ, ਮੈਂ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ। ਸੋਲਾਂ ਕਲਾਏ ਸੰਪੂਰਨ ਜੈ ਜਮਾ, ਸੋਲਾਂ ਕਲਾਏ ਸੰਪੂਰਨ ਤੇਰੀ ਜੋਤੋਂ ਵਾਰੇ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ, ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ। ਅਤੀ ਅਤੀ ਰਾਤੀ ਮਾਂ ਸਿੰਘ ਸਜਾ ਲਿਆ, ਸ਼ੇਰ ਸਜਾ ਲਿਆ, ਮੈਂ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ। ਘਰ ਚਲੀ ਅਤੀ ਰਾਤੀ ਜੈ ਜਮਾਂ, ਘਰ ਚਲੀ ਅਤੀ ਰਾਤੀ ਤੇਰੀ ਜੋਤੋਂ ਵਾਰੇ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ, ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ। ਭਗਤਾਂ ਮੇਰਿਆਂ ਨੇ ਜਗਨ ਕਰਾ ਲਿਆ, ਹਵਨ ਕਰਾ ਲਿਆ, ਮੈਂ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ। ਬਾਹਰ ਚਲੀ ਅਤੀ ਰਾਤ ਜੈ ਜਮਾਂ, ਬਾਹਰ ਚਲੀ ਅਤੀ ਰਾਤੀ ਤੇਰੀ ਜੋਤੋਂ ਵਾਰੇ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ, ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ। ਲੰਗਰ ਵੀਰਾ ਹਰੇ ਜਾ ਕਰਦਾਰ, ਚਿੰਤਾ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਲੈ ਚੱਲੋ ਨਾਲ ਜੈ ਜਮਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਲੈ ਚੱਲੋ ਨਾਲ ਤੇਰੀ ਜੋਤੋਂ ਵਾਰੇ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ, ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ। ਤੂੰ ਮਤ ਡਰਿਓ ਬਾਲਕ ਮੇਰੇ, ਬੱਚੜੇ ਮੇਰੇ, ਮੈਂ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ। ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਤਾਰਨ ਹਾਰ ਜੈ ਜਮਾਂ, ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਤਾਰਨ ਹਾਰ ਤੇਰੀ ਜੋਤੋਂ ਵਾਰੇ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ, ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ। ਮੈਂ ਕਹਿ ਡਰਨਾ ਮਾਤਾ ਮੇਰੀ ਚੋਲਿਆ ਵਾਲੀ, ਮੈਂ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਜੈ ਜਮਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਤੇਰੀ ਜੋਤੋਂ ਵਾਰੇ ਵਾਰੇ ਜਾਵਾਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਾਗਰਨ ਵਾਲੀ ਰਾਤ ਮਾਂ ਦਾ ਸ਼ਿਨ ਮਾਤਰ ਦਾ ਫੇਰਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਂ ਨੇ ਆਉਣਾ ਹੈ, ਆ ਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਦੇਣਾ। ਕਲਯੁਗ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੈ, ਮਾਂ ਸਿੰਘ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਵਾਰ ਹੋ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਮਾਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕੰਜਕ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪੌਣ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਔਰ ਜੋਤ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਜਿਸ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ, ਲੰਗਰ ਵੀਰ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਮਾਂ ਮੈਂ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਅਗਵਾਨੀ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਨਾਲ ਲੈ ਚੱਲੋ। ਮਾਂ ਨੇ ਆਗਿਆ ਦਿੱਤੀ, ਨਾਲ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਏ ਲੰਗਰ ਵੀਰ ਜੀ। ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਲੰਗਰ ਵੀਰ ਹੈ, ਪਿੱਛੇ ਮਾਂ ਸਿੰਘ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੈ। ਜਿਸ ਲਈ ਕੁਛ ਦੂਰੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਹੁੰਚੇ, ਸ਼ੈਨੇ ਮਰਦੰਗਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਲੰਗਰ ਵੀਰ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਮਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਪ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਰਾਜਾ ਕਿਸੇ ਦੂਸਰੇ ਰਾਜਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੜ੍ਹਾਈ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਮਾਂ ਮਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਰੁਕੋ, ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਦਾ ਹਾਂ। ਮਾਂ ਭਗਤੀ ਜਾਣੀ ਜਾਨ ਮੁਸਕਰਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਭ ਕੁਛ ਜਾਣਦੀ ਹੈ। ਮਾਂ ਨੇ ਆਗਿਆ ਦਿੱਤੀ, ਮਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਆਗਿਆ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲ ਪਏ ਲੰਗਰ ਵੀਰ ਜੀ। ਜਿਸ ਲਈ ਕੁਛ ਦੂਰੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਹੁੰਚੀ, ਸ਼ੈਨੇ ਮਰਦੰਗਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਣੀ ਦੇ ਭਗਤਿਆਂ ਨੂੰ ਲਾਲ ਜੀ ਯਾਤਰੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੈਨੇ ਮਰਦੰਗਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਰਤਨ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਮਾਂ ਭਗਤੀ ਜਵਾਲਾ ਰਾਣੀ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਮਾਂ ਭਗਤੀ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਗੁਣਗਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਮਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਭਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਜਾ ਕੇ ਆਵਾਜ਼ ਲਗਾਈ ਲੰਗਰ ਵੀਰ ਜੀ ਨੇ ਕਿ ਮਹੰਤ ਜੀ ਜੈ ਮਾਤਾ ਦੀ, ਜੈ ਮਾਤਾ ਦਾ ਜਵਾਬ ਜੈ ਮਾਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲਿਆ ਕਿ ਲੰਗਰ ਵੀਰ ਜੀ ਜੈ ਮਾਤਾ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਧਰ? ਤਾਂ ਲੰਗਰ ਵੀਰ ਜੀ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਅੱਜ ਮਾਂ ਦੇ ਭਗਤਾਂ ਨੇ ਮਾਂ ਭਗਤੀ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਜਗਨ ਜਗਰਾਤਾ ਕਰਾਇਆ ਹੈ, ਮਾਂ ਭਗਤੀ ਦੀ ਜੋਤ ਨੂੰ ਜਗਾਇਆ ਹੈ, ਸੰਤਾਂ ਭਗਤਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਉਸ ਜਾਗਰਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫੇਰਾ ਪਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਧਿਆਨੂ ਲਾਲ ਜੀ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਲੰਗਰ ਵੀਰ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ? ਤਾਂ ਲੰਗਰ ਵੀਰ ਜੀ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਮਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਜਾਗਰਨ ਹੈ, ਔਰ ਮਾਂ ਭਗਤੀ ਆਪ ਖੁਦ ਚੱਲ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸੰਤਾਂ ਭਗਤਾਂ ਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਦੇਣ ਦੇ ਲਈ, ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦੇਣ ਦੇ ਲਈ ਉਸ ਜਾਗਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਜਿਸ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ,
चल पई यानू लाल जी लंगर वीर जी दे नाल किस जगह पहुंची, जिस जगह मां सिंह ते सवार खड़ी है जाके दर्शन दीदार कीता, चरणा दे विच शीश झुका दिता। जिसले चरणा दे विच शीश झुकाया मां भगती कहन लगी, मेरे पोले पत्ता जिहड़ी भी संगत मेरे दरबार दे विच आंदे ने, कोई मेवा पेटा, कोई पुष्प पेटा, कोई फल पेटा, कोई माया पेटा, कोई चुनरी पेटा लेके आंदा है, अज तू मेरे दरबार दे विच आया किसी दी पेटा लेके आया? तो प्यानू लाल जी कह रहे ने कि मां, ना मैं कोई मेवा पेटा, ना कोई पुष्प पेटा, ना कोई फल पेटा, ना कोई माया पेटा, ना कोई चुनरी पेटा, ना कोई चोना पेटा लेके आया हाँ मां, मगर इस बच्चे का जो शीश है मां वो आप जी के चरणा विच हाजिर है। शहना मार के शीश कटिया मां के चरणा विच रख दिता। और पहली बार भगत प्यानू लाल जी ने शीश की पेट उस समय चढ़ाई जिस वे राजा अकबर के मंत्रियों ने घेरा पाया। प्यानू लाल जी संतां भगतां दे नाल मां दे नाम का गुणगान कर रहे ने, घोड़े उत्ते सवार ने, और हस्तनापुरी शहर तो मां मुक्ति ज्वाला राणी दरबार दे विच जा रही है। मंत्रियों ने घेरा पा लिया, पुछ रहे ने कि तुसीं कित्थे जा रहे हो? तो प्यानू लाल जी दस रहे ने कि असीं मां मुक्ति ज्वाला राणी दरबार दे विच जा रहे हाँ। और मंत्री कह रहे ने कि ज्वाला ते अगन का नाम है, और त्यानू लाल जी कह रहे ने कि साडा ईस्ट है, साडी मां है, सब कुछ देवनहार है, जो कट्टे शीश मिला दिंदी है, गूंगिया को गीत पढ़ा दिंदी है। जिसने इन्हां शब्दां नू सुनिया बंदी बना लिया गया, त्यानू लाल जी नू राजा अकबर के दरबार के विच पेश किया। और राजा अकबर नू मंत्री दस रहे ने कि राजन, ये त्यानू लाल जो मां का भगत है ज्वाला मैया का, आज ज्वाला मैया दरबार के विच जा रहा है और कह रहा है कि ज्वाला साडी मां है, जो सब कुछ देवनहार है, चोलियां पर दिंदी है, कट्टे शीश मिला दिंदी है, गुंगिया को लोग गीत पढ़ा दिंदी है। जिसले राजा अकबर ने इन्हां शब्दां नू सुनिया मंत्रियों ने हुक्म दिता कि त्यानू लाल दे कोड़े दा शीश कट दिता जावे। और त्यानू लाल नू कह रहे ने कि त्यानू लाल जाके अपनी मां नू कह किस कोड़े दा शीश मिला के दसी। उस समय त्यानू लाल जी संतां भगतां दे नाल मां दे नाम दा गुणगान करते हुए ज्वाला राणी दरबार दे विच जा रहे ने। जिसले ज्वाला राणी दरबार दे विच पहुंची, मां भगती नू मना रही ने, मां नू याद कर रही ने कि मां अज जो लाज है मेरी वो आप जी दे हथ विच है, राजा अकबर ने मेरे कोड़े दा शीश कट दिता है, मां अगर कोड़े दा शीश नहीं मिलाओगी तो तुहानू मां कौन कहेगा? उस समय जिद कर ली त्यानू लाल ने। जिसले मां का दर्शन दीदार नहीं हो रहा, उस समय पहली बार त्यानू लाल जी ने अपने शीश की पेट मां भगती ज्वाला राणी दरबार के विच चढ़ाई, और मां ने साक्षात आके दर्शन दीदार दिता, त्यानू लाल का शीश मिलाया। और त्यानू लाल नू मां पूछ रही है कि त्यानू लाल अज मंग की मंग रही है? तो त्यानू लाल जी कह रहे ने कि मां, राजा अकबर ने मेरे कोड़े का शीश कटिया, मां कोड़े का शीश मिला दियो, मां की ऐसी कृपा हुई कोड़े का शीश मिलिया। राजा अकबर ने अपने मंत्रियों को हुक्म दिता कि जाके देखो ज्वाला राणी दरबार दे विच की है। जिसले मंत्रियों ने जाके देखिया, जोतां जग रही ने, सूरज कुंड तो नहर कट के लियाए, मंत्री जोतां दे उत्ते पानी पा दिता, और मां भगती की अपार कृपा दे नाल जोतां फिर जग रही ने, तवे वीड़ दिते। जिसले तवे वीड़ दिते, तवे फाड़ के ज्वाला प्रचंड हुई, मंत्रियों ने आके राजा अकबर नूं दस्या कि राजन जोतां दे उत्ते पानी पाया, जोतां फिर जग रही ने, तवे वीड़ दिते, तवे फाड़ के ज्वाला प्रचंड हुई। उस समय राजा अकबर नंगे पैरी सभा मन सोने का छत्र लेके ज्वाला मैया दरबार के विच पहुंचिया, जाके मां नूं कहन लगा कि मां तेरे बहुत भगत आए होंगे, मगर किसी भगत ने तेरे दरबार के विच अज तक अपने इस तरह सभा मन सोने का छत्र नहीं चढ़ाया होगा। उस समय मां ने अभिमान चूर कर दिता
जो तुसी अज भी जाके ज्वाला रानी दरबार दे भी देख सकते हो, शतर किस तार दा बनया है अज तक नहीं पता चल सकता। और अज त्यानू लाल जी ने जिसले शीश दी पेट मां दे चरण दे विच चढ़ाई, मां ने शरदा नू देखिया, भक्ति नू देखिया, पावना नू देखिया, उसी तरह त्यानू लाल दा शीश मिलाया, जल दा छिट्टा दिता, सरजीत कर दिता, अखां बंद ने त्यानू लाल दियां। जिसले अखां बंद ने त्यानू लाल दियां, आवाज लगाई मां ने कि त्यानू लाल अपनी अखां नू खोल। जिसने अपनी अखां नू खोलिया त्यानू लाल जी ने सामने मां दा दर्शन दीदार कीता और मां भगती कह लगी कि मेरे पोलिया भक्ता अज तेरे ते मैं बड़ी खुश हाँ, मंगला जो कुछ मंगना है। तो त्यानू लाल जी कह रहे ने कि मां कि अगर बच्चे ते इन्ने खुश हो तो इस तरह करो, अज मैनू दो वर दे दियो, दो वर लले मां दे कोलों। पहले वर दे विच मंगिया कि मां अगे आन वाले कल युग के अंदर कोई भी संत भगत आप जी दे दरबार दे अंदर अपनी शीश दी पेटी चढ़ा सकता। मां भगती कहन लगी कि मेरे पोलिया भक्ता इत्थे कट्टे हो शीशा दी जरूरत नहीं है, श्रद्धा भक्ति पावना दी जरूरत है। जिहड़ी भी संत भगत मेरे दरबार दे अंदर अपनी चोली दे विचों नारियल कढ़िया त्यानू लाल नू दे दित्ता, त्यानू लाल अज तो बाद जिहड़े भी संत भगत मेरे दरबार दे अंदर नारियल दीआं पेटां चढ़ाणगे ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੀਸ ਦੀਆਂ ਪੇਟਾਂ ਸਮਝੀ ਜਾਣਗੀਆਂ। ਮਿਲ ਕੇ ਬੋਲੋ ਜੈ ਮਾਤਾ ਜੀ। ਸੰਗਤ ਬੋਲੇ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਰੂਪ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਮਾਂ ਭਗਤੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਮੇਰੇ ਪੋਲਿਆ ਭਗਤਾ ਤਿਆਨੂੰ ਲਾਲ, ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਸੰਤਗਤ ਛੋਟੀ ਕੰਜਕ ਦੀ ਪੂਜਨ ਕਰਨਗੇ ਉਹ ਮੇਰਾ ਹੀ ਰੂਪ ਸਮਝਿਆ ਜਾਵੇ। ਦੁਰਗਾ ਅਸ਼ਟਮੀ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਸੰਤਗਤ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਾਂ ਭਗਤੀ ਦੀ ਜੋਤ ਨੂੰ ਜਗਾ ਕੇ ਛੋਟੀ ਕੰਜਕ ਦੀ ਪੂਜਨ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਕੰਜਕਾਂ ਇੱਕ ਘਰ ਤੋਂ ਦੂਸਰੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹਨੂੰ ਮਾਂ ਦਾ ਰੂਪ ਸਮਝ ਕੇ ਪੂਜਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਵਿਧਵਾ ਤਾਂ ਨਾ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ, ਵਿਆਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਸਦੀ ਮਾਤਾ ਜਨਮ ਨਾ ਦੇ ਚੁੱਕੀ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਕੰਜਕ ਅੰਗਹੀਨ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਦੁਰਗੰਧ ਯੁਕਤ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਤਿਰਛੀ ਨਜ਼ਰ ਵਾਲੀ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਐਸੀ ਕੰਜਕ ਦੀ ਜੋ ਪੂਜਾ ਹੈ ਉਹ ਨਿਸ਼ੇਧ ਹੈ। ਤੋ ਇਹ ਹੈ ਨਾਰੀਅਲ ਦੀ ਪੇਟਾ ਦਾ ਵਿਖਿਆਨ। ਤੋ ਹੁਣ ਮਾਂ ਭਗਤੀ ਦੇ ਸੁੰਦਰ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਾਰੀਅਲ ਦੀ ਪੇਟਾ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੜਾਈ ਜਾਵੇਗੀ ਉਸ ਮਾਂ। ਔਰ ਆਓ ਨਾਰੀਅਲ ਦੀ ਪੇਟਾ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੜਾਈਏ। ਦੇਵਾ ਜੀ ਅੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਭਗਤ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ, ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਹੈ ਕਿ ਨਾਰੀਅਲ ਦੀ ਪੇਟਾ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੜਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਮਾਂ ਦਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰੀਏ। ਔਰ ਤਾਰਾਣੀ ਦੀ ਕਥਾ ਮਾਂ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਹਾਜ਼ਰੀ ਨਗਰ ਜੀ ਤੇਰੇ ਬਿਨਾ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਮੈਂ, ਤੇਰੇ ਬਿਨਾ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ ਤੇਰੇ ਬਿਨਾ ਸਕਦਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ ਤੂੰ ਸਾਰੇ ਜਗ ਦੀ ਮਾਂ ਏ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਸਾਰੇ ਜਗ ਦੀ ਮਾਂ ਏ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਤੂੰ ਸਾਰੇ ਜਗ ਦੀ ਮਾਂ ਏ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਸਾਰੇ ਜਗ ਦੀ ਮਾਂ ਏ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਠੰਡੀ ਛਾਏ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਠੰਡੀ ਛਾਏ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ ਤੇਰੇ ਬਿਨੇ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਮਾਂ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ ਤੇਰੀ ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ ਤੇਰੀ ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ ਤੇਰੀ ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ
जयकार मेरी जोत वाली माई जी दा बोल सचे दरबार की रे। कला विच भरपूर एक दिन किसी कारण दरबार दे विच देर ना पहुंचिया। दरबार दे विच बैठे लोमस ऋषि ने श्राप दिता कि जाओ ताडा मातलोक दे विच वास हो। देव लोक नूं छड के मातलोक दे विच आके वास कीता और जिसने श्राप दिता लोमस ऋषि कहन लगे कि तुसी मातलोक दे विच जाके धर्म का प्रचार करना है। देव लोक नूं छड के जिसने मातलोक दे विच आके वास कीता एक ब्राह्मण दे घर जन्म लिया। दोनों पैना भक्ति भावना दे विच भरपूर व्रत एकादशी दा। बड़ी भैन छोटी भैन नूं कह रही है कि भैन आला अपना टका ते आला मेरा टका। बाजार दे विचों जाके फल ते फुल्लां दे हार लिया तां कि असीं जो अपना व्रत है वह पूज सकी। बड़ी भैन दा कहना मन के छोटी जिसले बाजार नूं चल पई हां जी बारे ते अबारन को हाँ जी बारे ते अबारनी को कहते छोटी ते चलिए बाजार। भगतो छोटी ते चलिए बाजार बारे ते अबारनी को शांदा लेने खा लिया। बड़ी भैन दे लई शांदा लैके जिसले घर वापस आई बड़ी भैन ने जिसले उस शांदे नूं देखिया मन विच क्रोध आ गया। श्राप दिता छोटी भैन के जा नीचनी चंडलनी कि तू किहड़ा नीचकर्म करके आई। व्रत वाले दिन अपने घर के अंदर तू मांस लैके आई है जा तेरा नीच जोनी दे विच वास होगा। जिसले श्राप दिता बड़ी भैन ने छोटी भैन नूं छोटी भैन बड़ी भैन नूं पुछ रही है कि मेरी भैने मेरी इस श्राप तो मुक्ति किस तरह हो गई। और बड़ी भैन छोटी भैन नूं कह रही है कि मेरी भैन है जिहड़ा तैनूं मैं श्राप दिता है ये तैनूं भुगतना पवेगा क्योंकि जवान दे तो जिहड़े करी शब्द निकल जाण कदी वापस नहीं आ सकते। नदी दे विचों निकलिया नीर नहीं वापस आ सकता कमान दे विचों निकलिया तीर नहीं वापस आ सकता। मेरी भैने ये जिहड़ा तैनूं मैं श्राप दिता है ये तैनूं भुगतना पवेगा। हाँ एक उपाय है कि अगर किसी चंगे काम दे विच कोई बिगड़ पैंदा हो भी अपनी जान दी बाजी लगा देनी है काम दे विच बिगड़ नहीं पैन देना तां तेरी श्राप तो मुक्ति होगी। जिहड़ी सब तो नीच जात गिनी गई है वह शिवकली दी गिनी गई है। छोटी भैन ने अपने शरीर नूं त्यागिया अगला जन्म एक शिवकली दे रूप विच धारण कर लिया वन वन पटक रही है। और उधर पंजा पांडवां ने एक रैन दे अंदर कोटगढ़ कांगड़ेवली का पवन तैयार किया। जिसले पवन तैयार किया संत भी कहते ने महंत भी कहते ने कि पंजा पंजा पांडव ने तेरा पवन बनाया कि सूहा सूहा चोला तेरे अंग विराजे मगर सारे पवन पंजा पांडव ने नहीं बनाए। जिहड़ा चिंतपुर्णी दरबार है जिसन छिन्न मस्तका दरबार कहा जाता है वह भगत माई दास ने बनाया। जिहड़ा ज्वाला राणी का दरबार और राजा भूमि चंद ने बनाया जो मनसा देवी मंगल करनी का दरबार है महाराजा पटियाले ने बनाया। जिहड़ा कोटगढ़ कांगड़ेवली का दरबार पंजा पांडवा ने क्रैन दे विच तैयार किया चिंतपुर्णी की चीटी की सवारी है। ज्वाला जी की बग्गी शेर की सवारी है चमुंडा की प्रेत की सवारी है तारा की कुक्कड़ की सवारी है शीतला की गधे की सवारी है वैष्णवी की गरड़ की सवारी है चमुंडा की प्रेत की सवारी है बाण भी अलग अलग और बाणी भी अलग अलग। जिसने पंजा पांडव ने एक रैन के अंदर कोटगढ़ कांगड़ेवली का पवन तैयार किया जग रखिया कि तेरा पांडवा ने पवन बनाया सारी नैन दा जोतिया ने पवन बनाया सारी नैन दा पांडवा ने पवन बनाया सारी नैन दा जोतिया ने पवन बनाया सारी नैन दा। संता भक्तां दी भीम जी दी सेवा लगाई के चारों ताम दे विच जाके पातियां वंडनियां ऋषियां मुनियां नूं साधु संतां नूं देवी देवतियां नूं सब नूं पातियां देनियां जग दे विच आंदे
चारों ताम दे विच पातियां बंटते हुए जिसले हरिद्वार हर की पौड़ी दे ते पहुंची ऋषियां मुनियां नू साधु संतां नू देवी देवतियां नू सब नू पातियां दित्तियां एक ऋषि पासे बैठे ने जिहड़े दरबाशा ऋषि दे शिगिरद ने गाऊं दे परना मारे इस करके जमात तो अलग कर दिता सी उन्हां दे कोल भी पहुंच गए कि महाराज जग दे विच आना है जिहड़े कल्ले ऋषि बैठे ने पुछ रहे ने कि होर किहड़े संतगत आ रहे ने तो पीम जी दस रहे ने कि ऋषियां मुनियां नू साधु संतां नू देवी देवतियां नू सब नू पातियां दित्तियां ने सब ने आना है तुसी भी आना है ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਸਾਰੇ ਜਾਣਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਵਾਂਗਾ ਕਹਿੰਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬਿੱਠੋ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਇੱਥੇ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਅਪਮਾਨ ਸਮਝਿਆ ਉਸ ਰਿਸ਼ੀ ਨੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜੇ ਮੈਂ ਜੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜਾਵਾਂਗਾ ਤਾਂ ਜੱਗ ਵੀ ਸੰਪੂਰਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਬੁਰੇ ਆਦਮੀ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬੁਰਾ ਹੀ ਕਹਿਲਾਉਂਦਾ ਔਰ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਦਰਵਾਸਾ ਰਿਸ਼ੀ ਜੱਗ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਕ੍ਰੋਧ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਅੱਜ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਦਲਾ ਲੈਣ ਦਾ ਸਮਾਂ ਆਇਆ ਹੈ ਜੋਗ ਮਾਇਆ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਸੀ ਰਿਸ਼ੀ ਸੰਤ ਭਗਤ ਜੱਗ ਜਾਣ ਦੀਆਂ ਤਿਆਰੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਮਾਂ ਨੇ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਲੰਗਰ ਵੀਰ ਨੂੰ ਕਿ ਲੰਗਰ ਵੀਰ ਜਾਓ ਰਿਸ਼ੀਆਂ ਮੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਸਾਧੂ ਸੰਤਾਂ ਨੂੰ ਦੇਵੀ ਦੇਵਤਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਓ ਅੱਜ ਪਾਂਡਵਾਂ ਨੇ ਜੱਗ ਰਚਾਇਆ ਹੈ ਕੋਈ ਵਿਘਨ ਨਾ ਪੈ ਜਾਵੇ क्योंकि मां भगवती अपने कारण आप करा लेंगी ब्राह्मण का रूप धारण कर लिया लंगर वीर जी ने ऋषियां मुनियां साधु संतां नू लैके जिसले जग दे विच पहुंचे खुशियां मनाईया हवन जग शुरू कर दिता मंत्र उचारण हो रहे ने ऋषि मुनि माला पै रहे ने अखां बंद उधर ऋषि जिहड़ा कि जोग माया नू जानदा सी की कीता अपनी जोग माया दे नाल एक पंछी का रूप धारण कर लिया गल दे विच सोने की गानी है पैरां दे विच चांदना ने अटारी लगाई उस तरफ जिस तरफ पांडव जग रचा रहे रस्ते दे विच एक मरे हुए सर्व शरीर नू देखिया मन दे विच सोचिया कि पांडवां दे जग दे विच बिगड़ पाण दे लई इह जो सर्व दा शरीर है बहुत है पैरां दे विच उस सर्व दे शरीर नू उठाया उस पंछी ने फिर उडारी लगाई उस तरफ जिस तरह पांडव जग रचा रहे ने पंछी पहुंचिया उस जगह जिस जगह पांडव जग रचा रहे ऋषि मुनि माला फेरे ने मंत्र उच्चारण हो रहे ने हवन जग हो रहा है अखां बंद ने उस पंछी ने वक्त बचा रहा खीर दी देख दे विच सर्व गिरा दिता जिसले सर्व गिराया खीर दी देख दे अंदर किसी नु कुछ पता नहीं है कि खीर दी देख दे विच सर्व गिर चुका है कौन जानती है जड़ी शराब के कारण शिपकली बनी है सारे जग दी कारवाई देख रही है और मां भगवती नु याद कर रही है कि मां खीर दी देख दे विच सर्व गिर चुका है जेड़े भी संत भगत इस खीर दी देख नु खान गए मौत दे घाट उतर जाणगे उसका पाप मैनू भी दिखेगा क्योंकि पाप करन वाले नालों जिहड़ा देखण वाला हुंदा है ना वह ज़्यादा पापी हुंदा है सोच रही है विचार कर रही है कि माँ मुख मेरा छोटा है जीबा मेरी चलदी नहीं है इन्हां संता भगतां नूं मैं किस तरह दसा कि खीर की देख दे विच सर्व गिर चुका है जिहड़ी भी संत भगत खीर की देख नूं खाणगे वह मौत दे घाट तक जाणगे उसका पाप मैनू भी दिखेगा संत भगत पूर्ण आहुतियां पाने लई जिसले खीर की देख नूं थले ला रहे ने और शिपकली मां भगती दे अगे पुकार कर रही है मां भगती नूं याद कर रही है मां भगती नूं मना रही है कि मां जयकारा मेरे चिंतपुर्णी महाराणी जी दा जो जयकारा लगाएगा निहाल हो जाएगा बोल साचे खीर की देख नूं थले ला रहे ने और शिपकली मां भगवती दे अगे पुकार कर रही है मां भगवती नूं मना रही है छलांग लगाई खीर दी देख के अंदर जिसले खीर दी देख दे अंदर छलांग लगाई शिपकली ने संता भक्ता ने फिर श्राप दिता कि जा नीच ने चंडालने तो नीच होके नीच कर्म कीता है जा तेरा पीला दे कर्मा से जिसले श्राप दिता
संत भगत कहन लगे कि शिवकली दे विच बहुत जहर हुंदा है, इस तरह करो एक खाता कढ़ लो। खाता कहिंदे नहीं टोई नहीं, खाता कढ़ के उहदे विच खीर नूं पा दिओ, उत्तों मिट्टी पा दिओ तां कि को पंछी जांच पाए इस नूं खा ना सके। अगर किसी ने खा लिया मौत दे कार्ड उतर जाएगा उसका पाप सानू भी लगेगा। खाता कढ़िया जिसले संत भगत उस खीर की देग न उस खाते विच पा रहे हैं उत्ते की देखिया शिवकली थली जहर ही जहर है। मन दे विच सोचिया कि इन्नी कु शिवकली दे विच इन्ना जहर नहीं हो सकता है, जरूर कोई कारण है। थले की देखिया जो सर दा शरीर है कुल चुका है, स्प्रिंग मगर दियां हड्डियां थले पईआं ने। अंतर ध्यान होकर सोचिया कि कोई शिवकली नहीं सी, बड़ी वड्डी पक्तनी सी जिसने अपनी जान दी बाजी लगा के साडी जान नूं बचाया है। इस तरह करो इनू लाल बस्तर दे विच लपेट लो, लै चलिए इनू मां दे दरबार दे अंदर, इसकी अरदास करिए तां कि इसकी 84 दे चक्कर तों मुक्ति हो जाए। लाल बस्तर दे विच लपेटिया उस शिवकली नूं, लै गए मां दे दरबार दे अंदर। मां भगती दी जोत अगे रख दित्ता, मां दी मूरत दे नाल गल्लां कर रहे ने कि मां इस शिवकली नूं श्राप दित्ता है, हुण वरदान भी दे रहे हां मां, अपार कृपा करो मां 84 दे चक्कर तों मुक्ति करती हो मां। क्योंकि जिहड़ी भी पुकार सच्चे मन दे नाल मां दे दरबार दे विच कीती जांदी है कदी व्यर्थ नहीं जांदी है। देर हो सकती है मगर अंधेर नहीं। पुकार कीती पुकार कबूल हुई, 84 कट्टी गई, अगला जन्म राजा स्पर्श के घर होया, एक कन्या रूप के अंदर मिलके बोलो जय माता दी। जिसके घर एक पहला ही कन्या है जिसका नाम है तारा, और आओ एक मां दे नाम का जकारा बोलिए, जीवन पवित्र करिए और मां दे चरणा विच हाजियां लगा लो। छोटी भैन ने शरीर नूं त्याग दिता, बड़ी भैन भी विछोड़ा सहन ना कर सकी, उसने भी अपने शरीर नूं त्याग दिता सी जन्म लिया सी राजा स्पर्श दे घर। तौल गिरदा राजा स्पर्श जिसनों बैजनाथ पपरोला कहा जाता है, अज जिसले जन्म लिया कन्या रूप दे विच ब्राह्मणा बुलाया कि देखो कन्या दे पाक, तो ब्राह्मण देवता दस रहे ने कि राजन ये जो कन्या है बड़ी अपाकन है, आप जी दे कुल नूं दाग लावेगी। कहिंदा जे कुल नूं दाग लावेगी मार के इत्थे खत्म कर दवां। कहिंदे राजन जे तुसी इस कन्या नूं मारिया सत कुलां भी जिसका पाप है आप जी दे सिर तों नहीं लै सकदा। राजा मन दे विच सोच रहा है विचार कर रहा है कि ना इन मैं मार सकता हाँ ना इन मैं रख सकता हाँ। ब्राह्मण दस रहे ने कि राजन एक उपाय है, इस तरह करना है एक चंदन की लकड़ी का संदूक तैयार करना है, उत्ते हीरे जवाहरात की पर चढ़ानी है, विच माया रखनी है। संदूक दे विच कन्या नूं पा के बगदे पानी दे विच रोड़ देना है, आप जी नूं कोई पाप नहीं लगेगा। उसी तरह कीता राजा स्पर्श ने, चंदन की लकड़ी का संदूक तैयार करवाया, उत्ते हीरे जवाहरात की पर चढ़ा दी, विच माया रख दी, संदूक दे विच कन्या नूं पा दिता। राजा और राणी जिसले उस संदूक नूं बगदे पानी दे विच रोड़ रहे ने, शमशम नीर बहा रहे ने कि बेटी असी ऐसा किहड़ा कर्म कीता है जो सदा दे लई तेरा विछोड़ा साडे तों पै रहा है। बार मां बाप रो रहे ने, संदूक दे विच कन्या को ला रही है कि मां अज जो मेरा बेड़ा है वह तुसी ही पार लगाना है। राजा और राणी जिसले उस संदूक नूं बगदे पानी दे विच रोड़ रहे ने, शमशम नीर बहा रहे ने और की कह रहे ने कि रोंदे राजा जिथे एक ब्राह्मण बेटा है माला फेर रहा है, ध्यान भक्ति विच नहीं लग रहा है, मन दे विच सोच रहा है विचार कर रहा है कि अज की गल है जो मेरा ध्यान भक्ति विच नहीं लग रहा है। इन्नी देर नूं जिसकी नज़र है हीरे जवाहरातां दी चलक वल पई, मन दे विच सोचिया कि सर्दियां विच ठड़दे रहे गर्मियां दे विच सड़दे रहे, अज मां भगती ने उसका फल सानूं दित्ता है। माला ने एक पासे रख दित्ता, जिसले माला ने एक पासे रख दिता पानी दे विच वड़ गया ब्राह्मण, संदूक नूं अपने वल्लों खिंच रहा है, ब्राह्मण संदूक नूं खिंच रहा है और संदूक ब्राह्मण नूं खिंच रहा है। गोते आ लगे बाहर आ गया कि संदूक नहीं है ये तो मेरा काल है, क्योंकि आंधी के सन्मुख तूफान बदल जाता है, सच कहता हूँ रोजी की कसम कि भूखे आदमी का
ईमान बदल जाता है। जिसले माया नू देखे हाँ, भगती नू भुल गया, पावना नू भुल गया, इन्नी देर नू थिक पील आ गया, दोनों ने पाई वाली की पील, कह रहा है कि जो कुछ संदूक दे विच मेरा, ब्राह्मण कहता कि संदूक मेरा, मिल के संदूक नू बाहर कढ़िया, खोलिया, विच की देखिया एक कन्या जो हथ दा अंगूठा चूस रही है, और मां भगती की अपार कृपा दे नाल उस अंगूठे दे विचों दुध की तारा चल रही है। कह दियो जय माता दी, संगत बोलेगी जय माता दी, मां भगती की अपार कृपा दे नाल उस कन्या का पालन पोषण अपने आप हो गया। कन्या नू गोद दे विच ले लिया उस पीर ने, चल पे अपने करवल, पिछों ब्राह्मण ने आवाज लगाई कि जांदी वरी माया भी लै जा, कहिंदा सब तो वड्डी माया मां भगवती ने मैनू दित्ती है, होर कुछ नहीं चाहिदा, क्योंकि उसके करके औलाद नहीं सी। औलाद का दुख सुना हुंदा है जिसते औलाद ना हो। कन्या नू गोद दे विच लै के जिसले पहुंचे अपने घर, जाके अपनी घर वाली की गोद विच उस कन्या नू पा दिता कि तू ही इसकी पालना करनी है। उस पील की घरवाली मन के सोच रही है, विचार कर रही है कि मैं इसकी पालना किस तरह करा, ये ना कुछ खाती है ना कुछ पीती है, अगर मेरे शीरा में दुध हुंदा तेन मैं दुध पिलाती, किस तरह करा इसका पालन पोषण। मां भगती की जोत नू जगा लिया, कन्या नू गोद दे विच ले लिया, अर्चा कर रही है, पुकार कर रही है मां भगवती दे अगे, और मां भगती नू मनांदे हुए की कह रही है कि मां के छोटी जाइए जिंदी ने मानी, के पेश ना कोई जानी, अज डोब दे चाहे तू तार दे माता, अज रोला कर ले पानी। अर्जा कर रही है, पुकार कर रही है मां दे, जिसने सच्चे मन दे नाल याद कीता मां नू, मां दी कृपा होई के जदों उसने अर्ज गुजारी, के सच्चा प्यार दिखा के शक्ति मां ने भी शक्ति दसी, फिर बिच भला लिया के शेरा बिचों दुध चो पिया, के अरशो अमृतिया के। पति देव नू पुछ रही है किसका नाम की रखा जावे, कहिंदा कि रुड़दी जांदी फड़ी सी नाम रख दे रुकमन, रुकमन नाम रख दिता, और जिसले बच्ची जवान हो जाती है मां बाप नू शादी की चिंता हो जाती है, वर लभना शुरू किया। हरिपुर शहर के अंदर नत्थू राम के पुत्र रतन दे नाल जो रुकमन की शादी है की जाती है, और उसी नगरी दे राजा हरिचंद दे नाल राजा स्पर्श की जो बड़ी लड़की है तारा, उसकी शादी तय की जाती है। इको नगरी दे विच दोनों पैना ने, अपने अपने कर्मा का फल है, एक राजे दे रानी है, एक पीला दी रुकमन है, क्योंकि इंसान जिस तरह का कर्म करता है उसनू उस तरह का फल मिलता है। एक इंसान गरीब है, एक अमीर है, क्यों है विचार आता है ना मन दे विच, क्यों अमीर है वो गरीब है क्यों है, ये सब कर्म का फल है। क्योंकि जेड़े इंसान दान कर देने, दान दे नाल कल्याण होता है, राज जोग मिलता है, जश मिलता है, मोक्ष मिलता है, और दान होना किस तरह का चाहिए, एक हथ तो दे दूसरे हथ नू पता ना चले कि दान दिता है, और दान दे के कभी मन के विचार नहीं आना चाहिए। अगर मन के विचार आ जाए उस दान का कोई अर्थ नहीं रह जाता। कहते दिया दान देकर दिल को कष्ट हुआ, कि दिया दान देकर दिल को कष्ट हुआ, कि लेते देते दोनों डूबे, कि सब दिया दलाया नष्ट हुआ। अज उन्हां कर्मा का फल है, एक राजे दे रानी है, एक पीला दे रुकमन है। कलयुग का समा है, और कलयुग के अंदर दो चीज़ों का बहुत महत्व है। कहते ना कलयुग कीर्तन प्रधाना, और इस कलयुग के अंदर जिहड़ी भी संत भगत सच्चे मन दे नाल एक पल भी मां भगती नू याद कर लेंदे ने।